लास्ट वीक वी हैव सीन, वी हैव स्टार्टेड विद विच टॉपिक? टपल्स एंड लिस्ट. This Google Meet has done some kind of changes. I don't know because of which I'm facing so much problem. So what we are going to do is I'll just take a short revision of what we have seen, and then we will move ahead. आज थोड़ा दूसरी चीजें बताऊंगा मैं आपको, कुछ इंटरेस्टिंग चीजें बताऊंगा. पहले काम करते हैं, पहले हम लोग वो जो चीजें वो मैं बता देता हूँ आपको, फिर हम लोग रिवाइज करेंगे. जस्ट अ मिनट. नाउ व्हाट आई एम डूइंग इज विजिबल टू यू? यस सर. यस सर. व्हाट इज कमिंग ऑन द स्क्रीन? क्या दिख रहा है स्क्रीन पे अभी? टॉक शीट. टॉक शीट 5 पे मैंने उसको किया हुआ. ठीक है, ओके. सी, आई टोल्ड यू टू इंस्टॉल पाइथन इन योर लैपटॉप पीसी. आई होप यू हैव इंस्टॉल्ड. I told you like once we are going to complete the task sheets. There are around 13-14 task sheets are there. So after that we are going to start with some practice of different programs. Around 50 to 60 programs we are going to see. So and those things I told you like we are going to perform that. There are different IDE tools for Python, and we are going to do that in Thony. Why we prefer Thony? Why we go with some IDE tool? Because whatever we are going to write program, that can be saved, as well as in Thony, if I run something, the output window is below only, like print hello, so it is showing hello like this. So the thing is, right now we are doing in terminal window of Python. I have installed Python, and after performing all the task sheets to implement those things, we need some separate IDE. So ऐसा नहीं है, Python खुद का भी एक उसका भी IDE खुद का रहता है. देखो इधर, जब आप Python install करते हो, so here you will get inbuilt this one, which is called as IDLE. So if I click on this Python, then 3.9, it will take me to the terminal window of Python. And if I'll click on this IDLE, say here, so this kind of shell got open. This is Python 3.9.0 shell. So what I'm going to do, I'm going to take new file from here. Now if I'll write any code in this, any code, say n number of lines will be there still. So suppose I write a basic code, hello. Yes. Now this code I am going to save. So save kaha karenge? Main desktop pe maine ek Python naam ka folder banaya hua hai. I made this folder. There I will say h. Dot py ki zarurat nahi hai because by default bole deta hai, but still main dal raha hu wahan pe. Theek hai? Print ब्रैकेट में डबल इन्वर्टेड कॉमा में हेलो लिखा है. तो इसका आउटपुट क्या आना चाहिए? एनीबॉडी, आउटपुट क्या आना चाहिए इसका?
हेलो आना चाहिए, तो इसको रन करके देखते हैं, रन करके देखते हैं। तो रन करेंगे तो यह देखो, ये इसके जो ये विंडो आउटपुट विंडो, वहां पे उसने आउटपुट दे दिया हेलो। ठीक है, तो मैं फिलहाल मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जब मैं थोनी पे हम लोग ये 14-15 शीट्स टास्क शीट करने के बाद जब हम थोनी पे जाएंगे तो उसके लिए आपको थोनी ही इंस्टॉल करना है, ऐसा नहीं है। आप जब पाइथन इंस्टॉल किया हुआ है उसमें भी ये फैसिलिटी अवेलेबल है। आप IDLE करके आता है जो कि पाइथन का इनबिल्ड IDE टूल है, जिसमें कि आप प्रोग्राम इस वजह से लिख के उसको रन कर सकते हो। ठीक है, तो जब हम लोग प्रोग्राम रन करना स्टार्ट करेंगे एक्चुअल प्रोग्राम, उस टाइम में इट्स अप टू यू वेदर यू गो विद यू वांट टू राइट ऑल द प्रोग्राम्स ऑन थोनी और यू डोंट वांट टू गो विद एनी पाइचार्म और थोनी नथिंग, यू वांट टू इंप्लीमेंट ऑन दिस पाइथन इटसेल्फ। सो यू एट दैट टाइम यू विल बी फेसिंग सम प्रॉब्लम, सो यू कैन डिस्कस विथ मी। तो मैं बता दूंगा आपको इसमें इसका स्क्रीन का जो बैकग्राउंड होता है वो भी चेंज कर सकते हो और बहुत सारी फैसिलिटीज ऐसे अवेलेबल है। You are seeing multiple window or single window only? Single window. Single window, that's okay. Means मेरे को लगा जैसा कि मुझे दिख रहा है background में, अगर मैं आपका homepage दिखता हूँ Google Meet का, so multiple mirror image दिख रही है मेरे को, मेरे को लगा आपको भी वैसे दिख रहा है क्या? So this is one way. This is one way. ठीक है? So IDLE is one of the IDE which is provided by Python. This is inbuilt in Python. ठीक है, दूसरा भी एक है कि suppose Thoni में जाते हैं हम लोग, तो यहां पे मैंने क्या किया है, हेलो लिखा हुआ है, इसको मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ, हेलो वर्ल्ड। ठीक है, तो एक वे तो क्या है कि मैं डायरेक्टली यहां से रन कर दूं, तो यहां से हेलो वर्ल्ड आ गया आउटपुट में। दूसरा वे क्या है कि आप शेल में भी जाके कर सकते हो, तो रन जस्ट अ सेकेंड, टूल्स में है वो ओपन सिस्टम शेल, तो ये भी एक, ये जो रहता है ये इसको पावर शेल बोलते हैं, पावर शेल ये थोनी प्रोवाइड करता है। इसमें हम लोग क्या करेंगे, अगर इसी प्रोग्राम को अगर मुझे रन करना है, जो प्रोग्राम मैंने लिखा है, प्रोग्राम क्या लिखा है, प्रिंट हेलो वर्ल्ड, प्रोग्राम को मैंने सेव कैसे किया, hello.py hello.py से सेव किया है, तो क्या होगा ये, तो ये कहाँ पे सेव है, ये ई ड्राइव में xyz नाम का फोल्डर है उसमें सेव है प्रोग्राम। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, py2hol python, फाइल का नाम क्या है, जैसा लिखा है वैसा का वैसा, hello.py, सो स्पेस देके hello hello.py, तो क्या प्रोग्राम क्या आउटपुट क्या है, हेलो वर्ल्ड। तो आप आउटपुट इधर भी देख सकते हो और ये पावर शेल विंडो पे भी देख सकते हो आप। ठीक है, तो मैंने आपको दोनों बताया कि इस थोनी में अगर आपको पावर शेल विंडो पे जाना है तो ऐसे जा सकते हो, और अगर आपको डायरेक्टली आईडी पे ही रन करना है, जैसे कि थोनी पे रन करना है कोई प्रोग्राम को जो भी हम लोग सेट कर रहे हैं, या अभी जैसे डिक्शनरी करने वाले हैं हम लोग, तो ये सारी चीजें जो है ये आप लोग इस पे भी रन करके देख सकते हो। ठीक है, बट वो हमें लाइन बाय लाइन कर रहे हैं इसीलिए हमें इस आईडी की जरूरत नहीं है। आईडी की जरूरत कब पड़ती है, पूरा प्रोग्राम होता है 10 लाइन का, 12 लाइन का, 15 लाइन का, तो हम लोग आईडी पे जाते हैं, और पाइथन का खुद का भी जो आईडी है उस पर भी आप रन कर सकते हैं। ठीक है, सो वी हैव स्टार्टेड दिस टॉपिक, let me check if those students are there so that I will okay fine, not an issue, Sunil is there, okay fine. So we have started this topic
with Python lists. Sorry, Python, we can say data type. In that, there are four type of data types are there in Python programming. One is list, second is tuple, third is set, and fourth is dictionary. Out of these four, we have completed with first two, that is list and tuple. So what is list? So list is a collection which is ordered and changeable. Allows duplicate members. ठीक है, इसका देखते हैं हम लोग बाद में. List जो होता है वो क्या होता है? Ordered होता है and changeable होता है. मतलब क्या हो गया? अगर मैंने इसको this list is equal to apple, banana, cherry, मैंने इसको अगर run किया तो ये इसी ऑर्डर में आउटपुट पे आएगा, एप्पल बनाना चेरी. एंड चेंजेबल, इसको हम लोग चेंज भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि चेंज नहीं कर सकते. ठीक है, टपल को हम लोग चेंज नहीं कर सकते. ठीक है, टपल एक बार अगर हम लोगों ने उसमें एलिमेंट डाल दिया एप्पल बनाना चेरी, तो एप्पल बनाना चेरी ही रहेगा, उसमें चेंज नहीं हो सकता है. ठीक है, सो दैट इज लिस्ट. लिस्ट को हम लोग डिनोट कैसे करते हैं? तो स्क्वायर ब्रैकेट से हम लोग लिस्ट को डिनोट करते हैं. आप कल को अगर भूल जाओगे और आपने अगर डायरेक्टली कर्ली ब्रैकेट या बोलते हैं ना उसको समथिंग, व्हाट यू कॉल दैट, अनदर टाइप ऑफ ब्रैकेट, दिस काइंड ऑफ ब्रैकेट आपने यूज किया तो दूसरा बन जाता है वो फिर. ठीक है, दैट विल नॉट बी अ लिस्ट. ठीक है, सो लिस्ट रहने के लिए स्क्वायर ब्रैकेट का रहना जरूरी है. ठीक है, दिस वी हैव सीन. ठीक है, तो उस वजह से आप उसको किसी भी एलिमेंट को एसेस कर सकते हो. ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि एसेस कर सकते हैं, इट इज इंडेक्स. मैं कहता हूं व्हाट मीन इंडेक्स, इंडेक्स मींस अगर एप्पल है जीरो पोजीशन पे, बनाना मींस वो फर्स्ट पोजीशन पे है, चेरी मींस सेकंड पोजीशन पे. अगर एसेसिंग अलाउ है मतलब इसको एसेसिंग कर सकते हैं हम लोग एलिमेंट वाइज. ठीक है, दैट मींस ये इंडेक्स है. इंडेक्स मतलब कि अगर मैंने यहाँ पे वन डाला तो बनाना आना चाहिए, टू डाला तो चेरी आना चाहिए, जीरो डाला तो एप्पल आना चाहिए. अगर ऐसा हो रहा है इसका मतलब लिस्ट इज इंडेक्स्ड. ठीक है, इंडेक्स्ड है, लिस्ट इंडेक्स कैटेगरी में आता है. आगे अगर आप देखोगे सेट को, तो सेट व्हाट इज सेट, इट इज अनइंडेक्स्ड. उसमें ऐसा नहीं होता है. अगर आपको एलिमेंट को एसेस करना है तो सारे के सारे एलिमेंट को एक साथ एसेस करने पड़ेंगे. उसमें आप इंडेक्स वाइज एसेस नहीं कर सकते सेट, अगर आपने एज अ सेट डिक्लेयर किया है तो. ठीक है, तो लिस्ट को हम लोगों ने खाली जो है इंट्रोडक्टरी बता रहा हूं मैं आपको. अगर किसी भी इसको आपने लिस्ट में डिक्लेयर किया है तो स्क्वायर ब्रैकेट है और वो इंडेक्स नंबर के थ्रू आप उसको एक एक एलिमेंट को एसेस कर सकते हो. बाद में आप उसमें एलिमेंट ऐड भी कर सकते हो, निकाल भी सकते हो, पूरे लिस्ट को डिलीट भी कर सकते हो. ठीक है, ये सब अभी जब मैं आपको सेट बताऊंगा तो उसमें मैं वो चीजें बताने ही वाला हूँ, तो वही चीजें इसमें भी रहेंगी रहेंगी. खाली चेंज क्या होता है कि आप हर एक डेटा टाइप को इस वे से डिनोट करते हो. ठीक है, that is the only thing changing. Next is tuple. Agar if we'll talk about tuple, so tuple is a collection which is ordered and unchangeable, means I can't change it. It is ordered. Order matlab kya hai ki agar aap isko run karoge to apple banana cherry is waise hi aayega, but change nahi kar sakte. Matlab main isme kuch add ya isme se kuch hata nahi sakta main iske andar. Theek hai, and tuples are written with round bracket. This is called as round bracket. ठीक है, this is very important. Again, it is indexed. I'll write it over there. मतलब अगर हम लोग पोजिशन वाइज उसको हर एक एलिमेंट को फेच कर सकते हैं, एसेस कर सकते हैं, तो हम लोग बोल सकते हैं इट इज इंडेक्स्ड. ठीक है, now today I am going to start with a new task sheet number 8. So from this previous list and tuple will also get revised, and simultaneously we are moving to the third data type of Python, that is set. So let's start with this. First of all, what is this set? Set is a collection which is unordered and unindexed. What is the meaning of unordered and unindexed? See,
अभी मैं एक सेट डिक्लेयर करता हूँ, दिस सेट, इस ब्रैकेट से इसको डिनोट करते हैं हम लोग, ठीक है। अगर आपने ये ब्रैकेट यूज किया है, इसका मतलब वो सेट बन जाएगा। ठीक है, प्रिंट दिस सेट, सो एप्पल चेरी बनाना ऑर्डर्ड नहीं है। हम लोगों ने किस ऑर्डर में डाला था, एप्पल बनाना चेरी, बट वो रैंडम कोई भी ऑर्डर ले रहा है, एप्पल चेरी बनाना अपने हिसाब से। सो सेट इज अनऑर्डर्ड, अनऑर्डर्ड। एंड सेकेंड थिंग इज इट इज अनइंडेक्स, अनइंडेक्स जब एसेस करेंगे तब बताऊंगा मैं अनइंडेक्स क्या है, ये क्यों अनइंडेक्स है, ठीक है। यहाँ पे एसेस आइटम करके है, बताऊं मैं आपको अनइंडेक्स का। इन पाइथन सेट्स आर रिटर्न विद कर्ली ब्रैकेट, इन पाइथन सेट्स आर रिटर्न विद कर्ली ब्रैकेट्स। देखो इसको हम लोगों ने कर्ली ब्रैकेट से डिनोट किया है। अगर मैंने यहाँ पे मान लो ऐसा दे दिया होता, ऐसा और ऐसा, हमने तो दिस सेट लिखा हुआ है, मतलब ये तो सेट हो गया, नहीं ये फिर लिस्ट हो जाएगा, फिर ये लिस्ट हो जाता है। मैं करके दिखाता हूं आपको, छोटी छोटी चीजें हैं, जिन्होंने थोड़ा बहुत एक दो कोर्सेस किए हुए उनको मालूम होगा, बट इवन तो मैंने उसको दिस सेट लिखा है बट वो लिस्ट है। अभी देखो कैसे आ रहा है वो, एप्पल बनाना चेरी, क्यों, क्योंकि लिस्ट हो गया, लिस्ट इज ऑर्डर्ड, सेट इज अनऑर्डर्ड। सेट कब होगा वो, जब हम लोग कर्ली ब्रैकेट से उसको डिनोट करेंगे हम लोग, ठीक है। मैं चेंज कर देता हूं उसको, क्योंकि मुझे ऐसे ही यूज करना है इसको, समझ में आ गया। सो सेट कैसे क्रिएट किया जाता है, दिस सेट इज इक्वल टू दिस, नोट सेट्स आर अनऑर्डर्ड सो आइटम्स विल अपियर इन रैंडम ऑर्डर्स। अभी इस आइटम के जो एलिमेंट्स है, एप्पल हो गया, बनाना हो गया, चेरी हो गया, उसको एसेस करना है। मतलब अगर मुझे चाहिए आउटपुट पे खाली एप्पल या बनाना चेरी, क्या लिखा हुआ है इसके अंदर, यू कैन नॉट एसेस आइटम्स इन सेट बाय रेफरिंग टू एन इंडेक्स। मतलब क्या हो गया, लिस्ट में क्या था कि ये जीरो पोजिशन इंडिकेट करता था, ये वन, ये टू, तो मैंने दिस सेट और कर्ली ब्रैकेट के अंदर स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वन लिख दिया, तो आउटपुट पे मुझे प्रिंट दिस सेट ब्रैकेट के अंदर वन लिख दिया तो बनाना आउटपुट पे आ जाता था, टू लिख दिया तो चेरी आ जाता था। बट इसके अंदर ऐसा नहीं हो सकता है, क्यों, क्योंकि ये अनइंडेक्स है, रैंडम वे से आता है, इसलिए इसकी पोजिशन फिक्स्ड नहीं है, ठीक है। बट यू कैन लूप थ्रू द सेट आइटम्स यूजिंग अ फॉर लूप और आस्क इफ अ स्पेसिफाइड वैल्यू इज प्रेजेंट इन अ सेट बाय यूजिंग इन कीबोर्ड कीवर्ड। मतलब अगर मुझे इस एलिमेंट को चाहिए आउटपुट पे तो वो मैं ले सकता हूँ, कैसे लेंगे दिखाता हूं मैं आपको। अभी दिस सेट तो मैंने कर दिया, दिस सेट इज इक्वल टू एप्पल बनाना चेरी। इफ आई एम गोइंग फास्ट लेट मी नो, आई विल गो स्लो। फॉर एक्स इन दिस सेट, प्रिंट एक्स, तो आउटपुट पे क्या आ गया, चेरी बनाना एप्पल। इस वजह से आप उसके एलिमेंट्स को फेच कर सकते हो, ठीक है, बट स्पेसिफिक एक पोजीशन वाइज आप नहीं फेच कर सकते उसको। ये बताया मैंने फॉर एक्स इन दिस सेट का मतलब क्या होता है कि एक एक्स मैंने वेरिएबल लिया है तो इसके अंदर दिस सेट में, तो ये एलिमेंट इंडिकेट कर रहा है एप्पल बनाना चेरी। जैसे मैं प्रिंट एक्स करूंगा तो वो एक एक एलिमेंट को प्रिंट कर देगा, चेरी बनाना एप्पल को प्रिंट कर दिया, ठीक है। एक और लेते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ बताया हुआ है कि आप फॉर लूप यूज करके उसके जो आइटम्स है, एलिमेंट में बोल रहा हूँ बार बार, आइटम्स जो है उसको हम लोग आउटपुट पे देख सकते हैं, या आप कोई वैल्यू प्रेजेंट है कि नहीं उसमें वो भी आप देख सकते हो, वैल्यू प्रेजेंट है कि नहीं सेट में वो भी आप देख सकते हो। कैसे क्या, तो देखो चेक इफ बनाना इज प्रेजेंट इन द सेट, दिस सेट एप्पल बनाना चेरी, सो प्रिंट बनाना इन दिस सेट। ये जो मैंने फॉन्ट दिख रहा है आपको कि काफी छोटा है, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि नहीं तो नेक्स्ट टाइम मैं थोड़ा बड़ा फॉन्ट रखूंगा इसका,
सर थोड़ा बड़ा चलेगा, बड़ा चलेगा क्या? एक सेकंड, हाँ सर ठीक है। तो अभी हम लोग एसेस कर रहे हैं, तो इफ बनाना इज प्रेजेंट इन द सेट ये चेक कर सकते हैं हम लोग। तो कैसे चेक करेंगे? तो दिस सेट मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो ये आ गया यहाँ पे दिस सेट। इस विंडो पे देखो आप लोग, ये पाइथन का विंडो पे मैं रन कर रहा हूं अभी। एंड इफ आई विल से प्रिंट इन दिस सेट, तो ट्रू मतलब बनाना है। सपोज I'll give an example other. Lychee, false. So whether element its value is present in the set or not, उसको चेक करने के लिए in को यूज करते हैं हम लोग। अब अगर आपको खाली सारे एलिमेंट या उसके जो वैल्यूज है उसको प्रिंट करना है, तो डायरेक्टली आप फॉर लूप यूज करके भी प्रिंट कर सकते हो, या डायरेक्टली आपने प्रिंट दिया तो ऐसे करके डायरेक्टली आ जाएगा वो, ठीक है। नेक्स्ट इज चेंज आइटम्स। वंस अ सेट इज क्रिएटेड यू कैन नॉट चेंज इट्स आइटम, बट यू कैन एड न्यू आइटम्स। मतलब ये आइटम जो है वो तो रहेंगे ही रहेंगे, इसको आप चेंज नहीं कर सकते अगर उसको ऐसे सेट डिक्लेयर किया है तो, ठीक है। हाँ, बट आप न्यू आइटम्स को एड कर सकते हो, ठीक है। तो कैसे करना है? टू एड वन आइटम्स टू अ सेट यूज द एड मेथड, टू एड मोर देन वन आइटम टू अ सेट यूज अपडेट मेथड। मतलब क्या हो गया? अगर आप एक आइटम ऐड कर रहे हो तो ऐड कर यूज करो, अगर एक से ज्यादा ऐड कर रहे हो तो अपडेट करो। तो करके देखते हैं हम लोग। दिस सेट कर दिया, दिस सेट मतलब सेट का नाम है हमारा दिस सेट। दिस सेट क्यों ये लिखा है? सेट क्यों नहीं लिखा? क्योंकि आगे जो सेट है वो कीवर्ड है हमारे लिए, इसीलिए हम लोग सेट नहीं लिखते हैं, लिस्ट नहीं लिखते हैं। दिस लिस्ट, माई लिस्ट, आवर लिस्ट ऐसा लिखते हैं। दिस सेट, माई सेट, आवर सेट, जो भी है इस वजह से लिखते हैं हम लोग, ठीक है। अभी मैं क्या ऐड कर रहा हूं? दिस सेट, एक सेकंड, दिस सेट डॉट एड, ऑरेंज प्रिंट दिस सेट, तो आप देखो उसमें एलिमेंट जो था वैल्यू थी वो ऐड हो गई है ऑरेंज। तभी जो नया है दिस सेट क्या बन गया हमारा? ऑरेंज चेरी, ऑरेंज चेरी बनाना एप्पल, ठीक है। नाउ मल्टीपल आइटम्स अगर ऐड करने हैं तो इन दैट केस दिस सेट जो है, दिस सेट डॉट एड जो किया उसकी जगह पे क्या करेंगे हम लोग? तो इस वजह से अभी हम लोगों ने क्या किया, ऑरेंज तो पहले से ही था, उसकी जरूरत नहीं है। लेट्स ओके, ऐड किया तो ठीक है, कोई बात नहीं। अपडेट कर रहे हैं हम लोग हमारे लिस्ट को, कौन सी? दिस सेट को, सेट को अपडेट कर रहे हैं दिस सेट वो, तो उसमें ऑरेंज मैंगो एंड ग्रेप्स डाल रहे हैं, जबकि अभी ऑरेंज हमारा ऑलरेडी ऊपर में ऐड हो चुका है, तो अभी इसमें मैंगो एंड ग्रेप्स ऐड होना चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे? प्रिंट दिस सेट, तो ग्रेप्स, ऑरेंज, मैंगो, बनाना, चेरी, एप्पल। तो अगर मल्टीपल आइटम्स आप ऐड कर रहे हो, वैल्यूज ऐड कर रहे हो, तो डॉट अपडेट करना है, दिस सेट डॉट अपडेट, बट मेक श्योर कि वो दिस राउंड ब्रैकेट के साथ साथ उसके अंदर स्क्वायर ब्रैकेट भी आ रहा है, और जब आप खाली ऐड कर रहे हो तो खाली राउंड ब्रैकेट आ रहा है और एक ही एलिमेंट आ रहा है उसमें। अगर मुझे
इसके अंदर कितने एलिमेंट है अभी, 1 2 3 4 5 6, तो अगर मान लो इसमें 500 एलिमेंट होते तो मैं क्या गिनता रहता था, गिन नहीं सकते ना हम लोग, तो हम लोग क्या करेंगे, तो उसके लिए लेंथ अगर मालूम करना है, हाउ मेनी आइटम्स आर देयर इन सेट, तो उसके लिए क्या करेंगे हम लोग, प्रिंट एलियन दिस सेट, तो 6 एलिमेंट्स आर देयर, काउंट कर लेंगे, वैसे अभी जस्ट किया ही था, 1 2 3 4 5 6, ग्रेप्स ऑरेंज मैंगो बनाना चेरी एप्पल, ठीक है, सो दिस इज अबाउट एडिंग दी वैल्यूज इन द सेट, सेट में अगर वैल्यूज एड कर रहे हैं तो कैसे करेंगे हम लोग, ठीक है. Now removing items. To remove an item in a set, use remove or discard method. क्या use करना है उसमें? Remove use करो, या तो discard करो, ठीक है. कैसे, क्या example देखते हैं हम लोग. तो मैं वापस से जो पिछले वाला set था वही ले लेता हूं मैं, क्योंकि तीन element पे हम लोग सीखेंगे उसको. दिस सेट, तो अभी हमारा दिस सेट जो है वो क्या हो गया, दिस सेट जो हो गया हमारा एप्पल बनाना चेरी, तीन एलिमेंट है अभी, ठीक है. अभी मेरे को क्या करना है, बनाना उसमें से रिमूव करना है, सो हाउ व्हाट आई एम गोइंग टू डू, दिस सेट डॉट रिमूव बनाना, तो क्या करेगा ये, बनाना को रिमूव करना चाहिए, हमें समझेगा कैसे बनाना रिमूव हुआ है, प्रिंट दिस सेट, पहले तीन एलिमेंट थे उसमें, तीन वैल्यूज थी, एप्पल बनाना चेरी, अभी दो ही वैल्यूज रह गई, चेरी एंड एप्पल, बनाना जो है वो रिमूव हो चुका है. ठीक है, क्या बोला है, इफ द नोट, इफ द आइटम टू रिमूव डज नॉट एग्जिस्ट, रिमूव विल रेज एन एरर. अगर मैं एक एक करके सारे एलिमेंट को हटा दूं, तो बाद में अगर मैं रिमूव डालूंगा कुछ भी तो एरर देगा. एक चीज करके देखते हैं इसमें, रिमूव, इसमें ऐसा फ्रूट डालते हैं, तो देखते हैं उसमें स्पेलिंग गलत होगी, मुझे मालूम नहीं क्या देता है ये, तो वो एलिमेंट नहीं है उसके अंदर. ठीक है, अब मैं क्या करता हूं, अभी फिलहाल जो प्रिंट दिस, लास्ट टाइम जब मैंने प्रिंट दिस सेट किया उसमें चेरी एंड एप्पल है, मैं दोनों रिमूव करता हूं मैं एक एक करके. ठीक है, अभी मैं प्रिंट करता हूं दिस सेट, अभी खाली एप्पल रह गया, मैं क्या करता हूं एप्पल भी रिमूव कर देता हूं. एप्पल भी रिमूव कर दिया मैंने, अभी मैं प्रिंट दिस सेट किया, कुछ नहीं आ रहा है, मतलब सेट करके आ रहा है, ब्लैंक आ रहा है. ठीक है, आइटम नहीं है इसके अंदर. अब मैं क्या करता हूं, तो अगर आइटम है ही नहीं उसके अंदर फिर भी एरर देगा, आइटम नहीं है तो भी एरर देगा, और अगर आइटम दूसरा कोई जो कि उसमें अवेलेबल नहीं है, मतलब वही बात हो गई एक से, कि अगर गुआवा नहीं था उस तीनों आइटम में इसमें, तो भी एरर दे रहा था, और अगर बाय चांस अगर वो एम्प्टी है और तब अगर हम रिमूव कमांड दे रहे हैं तो भी वो एरर दे गए. ठीक है, अभी रिमूव के जगह पे हम लोग डिस्कार्ड यूज करेंगे, तो क्या होगा, पहले हम लोग, अभी तो हमारा एम्प्टी हो चुका है, तो हम क्या करते हैं, दिस सेट एप्पल बनाना चेरी, तो अभी हमारा सेट क्रिएट हो गया जिसमें तीन एलिमेंट है, चेक कर लेंगे एप्पल बनाना चेरी है क्या नहीं उसके अंदर, दिस सेट चेरी बनाना एप्पल है, यस. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, अब मैं डिस्कार्ड काम को यूज करके मैं बनाना को रिमूव करेगा, तो कैसे करेंगे, दिस सेट डॉट दिस
हार्ड एंड दिस सेट, ठीक है। तो मैंने बनाना रिमूव किया, डिस्कार्ड किया, देखते क्या आता है। तो चेरी एंड एप्पल आ गया, तो खाली रिमूव की जगह पे डिस्कार्ड लिखना है आपने। सो इट इज गोइंग टू वर्क इन द सेम वे, ठीक है। चाहे आप बनाना से रिमूव करो, चाहे सॉरी आप डिस्कार्ड से रिमूव करो, चाहे डिस्कार्ड से हटाओ, चाहे रिमूव से हटाओ, वन एंड द सेम। पॉप भी एक मेथड है जिसके थ्रू हम लोग रिमूव कर सकते हैं, करके देखते हैं हम लोग क्या करेंगे। वापस से हम अपने सेट को कॉल कर लेंगे, दिस सेट। अभी कौन कौन से एलिमेंट आ गए, एप्पल बनाना चेरी आ गया। x इज इक्वल टू पीओपी पॉप, प्रिंट x। तो सेट जो है वो अनऑर्डर्ड है, तो उसने बाय डिफॉल्ट एक एलिमेंट ले लिया, एक वैल्यू ले ली, चेरी, ठीक है, लास्ट वाली। अभी मैं अगर प्रिंट दिस सेट करूं, बनाना एंड एप्पल, चेरी उसने रिमूव कर दिया। मैंने क्या डाला, दिस सेट डॉट पॉप x इज इक्वल टू एंड प्रिंट x। तो कौन सा एलिमेंट उसने पॉप किया, चेरी किया। तो प्रिंट x डालने पे उसने वो वैल्यू का नाम बताया उसने, ठीक है। प्रिंट दिस सेट किया तो बनाना एंड एप्पल। क्लियर मेथड एम्प्टीज दिस सेट, एक क्लियर मेथड भी है जिसके थ्रू हम लोग सेट को एम्प्टी कर सकते हैं, ठीक है, करके देखते हैं। वापस से मैं उस हमारा जो सेट है उसको कॉल कर लेता हूं। मैं दिस सेट के अंदर जो हमारा सेट है उसके अंदर तीन वैल्यूज है, एप्पल, बनाना एंड चेरी, मुझे इसे क्लियर करना है। तो क्या करेंगे, दिस सेट डॉट क्लियर, ये आ गया, प्रिंट दिस सेट सेट। क्या सेट दिख रहा है, मतलब वो एम्प्टी हो चुका है पूरा, ठीक है। तो इसमें से अगर आपको पूरा सेट एक बार में क्लियर करना है तो डॉट क्लियर डाल दो, सेट का नाम डॉट क्लियर, ब्रैकेट ओपन, ब्रैकेट क्लोज। दूसरा भी ऐसा है कि अभी ये होने के बाद, क्लियर करने के बावजूद भी वो सेट दिखा रहा है, बट आपको दिस सेट नाम का पूरा ही हटा देना है, मतलब कुछ नहीं चाहिए आपको, तब डिलीट यूज करेंगे हम लोग। कैसे करेंगे, अभी सपोज वापस से मुझे करना पड़ेगा, तो ये नाउ डिलीट दिस सेट, प्रिंट दिस सेट। आप देख सकते हो अभी इसने एरर दिखाया है कि दिस सेट नाम का कोई सेट है ही नहीं, दिस सेट नाम का कोई सेट है ही नहीं। बाद में अभी जैसे मैंने आपको बताया कि अगर मुझे सेट को क्रिएट करना है तो एक ये वे है, क्या है, सेट का नाम दे दो आप। जैसे मैंने यहाँ पे दिस सेट दिया है इज इक्वल टू दिस टाइप ऑफ ब्रैकेट एंड देन उसके वैल्यूज के नाम डबल इन्वर्टेड कॉमा में सेपरेटेड बाय कॉमा, ठीक है। बट यही एक वे है क्या, नहीं, दूसरे भी वे है। क्या वे है, तो मैं सेट कंस्ट्रक्टर यूज करके भी, वी कैन यूज सेट कंस्ट्रक्टर, जैसे कि उसमें था हम लोग लिस्ट कंस्ट्रक्टर था, टपल कंस्ट्रक्टर था, वैसे ही सेट कंस्ट्रक्टर है जिसके थ्रू हम लोग सेट को क्रिएट कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, तो इस सेट इज इक्वल टू सेट एप्पल
बनाना, चेरी, ठीक है, इट इज एप्पल बनाना चेरी। अगर चाहिए तो नाम मैं चेंज करता हूँ, वरना लगेगा कि जो ऊपर वाला ही एलिमेंट ले लिया है। जस्ट मैं एक एलिमेंट चेंज कर देता हूँ उसमें, मैंगो कर दिया, ठीक है। देखेंगे कि ये क्रिएट हुआ है कि नहीं। इसीलिए अभी दिस सेट में क्या है, हमारा हम लोग सेट दूसरे वे से क्रिएट कर रहे हैं। एक तो ऊपर वाला वे जो देखा हम लोगों ने, सेट का नाम डालो, और इस वे से दूसरा भी वे है, जैसे कि दिस सेट इज सेट दिस वन। तो इसको अगर मैं एंटर करता हूँ एंड प्रिंट दिस सेट, तो बनाना मैंगो एप्पल ऐसा क्यों आ रहा है? बिकॉज सेट जो होता है वो एक रैंडम है, रैंडम मीन्स अनऑर्डर्ड है, ठीक है, इसीलिए वो रैंडम दिखा रहा है। बट एलिमेंट तीन ही दिखा रहा है, एप्पल बनाना मैंगो, तो बनाना मैंगो एप्पल दिखा रहा है वो, ठीक है। लेट्स मूव अहेड, वी आर कंटिन्यूइंग विद द सेम ही टॉपिक चल रहा है हमारा, सेट के अंदर ही चल रहा है। अभी सेट के अंदर क्या है, तो डिफरेंस मैथड, वॉट इज डिफरेंस मैथड, डिफरेंस difference method returns a set that contains the difference between two sets. The difference method returns a set that contains the difference between two sets. तो इन दोनों में क्या डिफरेंस, डिफरेंस जो होगा वो रिटर्न करेगा। तो हम लोग क्या करते हैं, एक्स नाम का एक सेट डिक्लेयर करते हैं, क्रिएट करते हैं, वाई नाम का एक सेट क्रिएट करेंगे, और फिर डिफरेंस के थ्रू हम लोग देखते हैं क्या आता है। तो एप्पल बी एन एन बनाना, अच्छा मैं वैसे ही कर सकता था, ठीक है, सी एच ई आर चेरी, ओके फाइन, लास्ट में ये रह गया, एक डैश आ गया था। नाउ वाई नाम का एक गूगल माइक्रोसॉफ्ट एप्पल, ठीक है। तो ये दो टाइप के सेट क्रिएट किए, एक्स और एक वाई। एक्स के अंदर तीन ये डाले हैं वैल्यूज, एप्पल बनाना चेरी, वाई सेट के अंदर तीन डाले हैं, गूगल माइक्रोसॉफ्ट एप्पल। अभी जेड इज इक्वल टू एक्स डॉट डिफरेंस वाई, प्रिंट जेड, क्या हो गया देखते हैं। तो डिफरेंस क्या है एक्स एंड वाई में, 5 - 2 करते हैं तो 3 आता है, 3 क्या आता है, तो जो एक्स इज इक्वल टू 5 है, तो 5 में जो ज्यादा है वो आता है 3 एक्स्ट्रा आउटपुट पे हमें 5 - 2 करने पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स में एप्पल बनाना चेरी है, बट बनाना एंड चेरी जो है वो वाई में नहीं है, तो x माइनस वाई का जो डिफरेंस आएगा वो क्या आएगा, चेरी बनाना आएगा, ठीक है। दूसरा क्या है, डिफरेंस अपडेट मेथड क्या है, द डिफरेंस अपडेट मेथड रिमूव्स द आइटम्स दैट एग्जिस्ट इन बोथ सेट्स, बिकॉज द डिफरेंस मेथड रिटर्न्स अ न्यू सेट विदाउट अनवांटेड आइटम्स, द डिफरेंस अपडेट मेथड रिमूव्स द अनवांटेड आइटम्स फ्रॉम द ओरिजिनल सेट। करके देखते हैं हम लोग, फिर मैं बताता हूँ आपको। x एंड y वही रखा हुआ है हम लोगों ने, अभी मैं क्या चेंज कर रहा हूं, डिफरेंस अपडेट, प्रिंट नन आया, ओके आई विल गो इन सम डिफरेंट वे, वेट, x माइनस दोनों का डिफरेंस दिस इज x, दिस इज y,
Now, x dot difference difference underscore update y. Print x. So again, it has given cherry banana. What is the meaning of this difference update method? It removes the item that exists in both sets. So, jo item both sets mein hai, usko remove karega wo. The different update method is different from difference method because difference method returns a new set without the unwanted items. The difference update method removes the unwanted list from the original set. अच्छा मतलब जो इसमें नहीं है ओरिजिनल क्या है एक्स और वाई तो वाई में क्या नहीं है जो एक्स में है तो बनाना है चेरी तो वही डिफरेंस ही हो गया ना ओके देखते हैं इसको हम डिफरेंस अपडेट क्या बोल रहे हो एक्स एंड वाई दोनों में से एलिमेंट्स निकाल लो एक्स एंड वाई बोलो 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 सर वो डिफरेंस लेके एक्स को अपडेट कर देता है वो ओके तो ओके यस वी आर नॉट राइटिंग प्रिंट जेड वी आर राइटिंग प्रिंट एक्स यस गुड यहाँ पे क्या था प्रिंट जेड जेड मतलब एक अलग वेरिएबल क्रिएट हो रहा था और उसमें इन दोनों में से माइनस करके जो बचता था हमारे को वो जेड को अलॉट होता था इसमें क्या किया हुआ है उसने एक्स डॉट डिफरेंस अपडेट में क्या करता है वो तो जो दो इसमें एप्पल इसमें भी और इसमें भी है बट बनाना एंड चेरी नहीं है मतलब वो अनवांटेड हो गए तो अनवांटेड हो गए सॉरी एप्पल जो है ये और ये दोनों कॉमन है तो इसको हटा दिया उसने ठीक है और क्या प्रिंट किया उसने प्रिंट एक्स मतलब फिर अपडेट करके बचा क्या बनाना एंड चेरी बचा तो बनाना एंड चेरी एक्स को अलॉट किया तो आपने प्रिंट एक्स जब किया तो चेरी बनाना आएगा ऐसा ओके यस दैट इज द राइट आंसर Intersection method. What is intersection method? Intersection method returns a set that contains the similarity between two or more sets. Let's do that. Returns a set that contains the similarity between two or more sets. Okay. So we have y. So z is equal to x dot inter sec intersection y. See, this is very important, case sensitive. Y. Print z. Apple. Yes. So intersection means the common intersection method returns a set that contains the similarity between the two or more sets. So similarity kya hai? Apple hai. Dono mein apple hai. That is the similarity. Usne return kiya fir. अगर हम लोग प्रिंट एक्स करें अभी तो सेम आएगा प्रिंट वाई करें तो सेम आएगा मतलब एक्स वाई में कोई चेंज नहीं आएगा बट जो वेरिएबल को हमने अलॉट किया है वो दोनों में जो कॉमन है वो उसको असाइन हो जाएगा तो इंटरसेक्शन का मतलब असाइन ठीक है इसी वजह से इंटरसेक्शन अपडेट होता है इंटरसेक्शन अपडेट का मतलब क्या हुआ कि एक्स डॉट आई एन टी आर एस ई सी इंटरसेक्शन अपडेट y प्रिंट x एप्पल जैसे कि आपको डिफरेंस अपडेट कर रहा था डिफरेंस अपडेट में वो क्या करता था तो बनाना एंड चेरी देता था क्यों क्योंकि एप्पल जो था वो माइनस हो जाता था डिफरेंस हो जाता था उसका तो बचता क्या था x के अंदर बनाना एंड चेरी ये क्या कर रहा है इंटरसेक्शन अपडेट क्या कर रहा है तो इंटरसेक्शन अपडेट ये करता है कि दोनों में कॉमन क्या है तो एप्पल है तो जो मेन हमारा जो है एक्स सेट उसमें खाली वो एप्पल ही रखेगा वो बाकी दोनों को हटा देगा बनाना चेरी को तो अगर हम लोग प्रिंट एक्स करते हैं तो खाली एप्पल ही आ रहा है कॉमन जो रहता है इंटरसेक्शन मीन्स कॉमन इसको आपको याद कैसे रखना है इंटरसेक्शन को तो आपने मैथ्स में पढ़ा होगा यूनियन एंड इंटरसेक्शन ठीक है तो यूनियन अगर मैं करूंगा
जो सेट होगा एक्स के अंदर, बाद में एप्पल बनाना चेरी गूगल माइक्रोसॉफ्ट सब आ जाएगा, इंटरसेक्शन कर रहा हूँ इसीलिए कॉमन चीज आ रही है इसके अंदर। कॉमन क्या एक्स के अंदर, एक्स और वाई में कॉमन क्या है, एप्पल, तो बाय डिफॉल्ट एक्स को अलॉट हो जाता है एप्पल। तो इंटरसेक्शन अपडेट, इंटरसेक्शन करके अपडेट कर दो उसको, इस वे से याद रखोगे तो याद रहेगा आपको। नेक्स्ट क्या इज डिसजॉइंट, इज डिसजॉइंट मेथड रिटर्न्स ट्रू इफ नन ऑफ द आइटम्स आर प्रेजेंट इन बोथ सेट्स, अदरवाइज इट रिटर्न्स फॉल्स। करके देखते हैं, व्हाट इज आवर एक्स, एक्स को अपडेट कर देंगे, एक्स वाई दैट इज इक्वल टू एक्स डॉट इज दिस false. What is the meaning of this? It will return true if none of the items are present in both sets. Otherwise, it will return false. अगर दोनों में कोई भी आइटम कॉमन नहीं है तो वो ट्रू देगा, अगर कोई कॉमन है तो फॉल्स देगा। कॉमन है क्या है, एप्पल दोनों के अंदर है, ठीक है, एक्स में भी एप्पल है वाई में भी एप्पल है, इसीलिए ये फॉल्स आ रहा है। आप में से कुछ स्टूडेंट सोच रहे होंगे क्या चल रहा है क्या नहीं, कुछ नहीं, ये नोट्स जो है ना ये मैं अपडेट करूंगा, ये मैं आपको गूगल क्लासरूम में अपलोड करने वाला हूँ, उसके बाद आपने खुद से रन करना है। आपको पूरा एक वीक का टाइम मिलता है, इस वीक में आपने पूरा रन करना है, और रन करने में बीच में अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है जहाँ पे आप स्टक हो रहे हो तो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो, मैं आपको उस वहीं पे आंसर दूंगा। अगर मुझे लगा कि बात करने की जरूरत है तो मैं बात भी आपको फोन करके बता सकता हूँ। मैं पहली चीज हो गई, दूसरी चीज बहुत सारी चीजें हैं जो इसमें से, सॉरी कुछ कुछ चीजें ही है जो यूज होने वाली है, बहुत सारी चीजें ऐसी है जो कि एक आध जगह पर यूज होगा। आप बोलोगे सर मैं डिसजॉइंट हमेशा कैसे याद रखूंगा, याद करने की जरूरत नहीं है आपको, खाली सेट याद है ना, सेट को हम लोग कैसे डिनोट करते हैं बहुत हो गया, लिस्ट को कैसे डिनोट करते हैं, क्रिएट कैसे करते हैं बहुत हो गया ये, ठीक है। नहीं भी है तो भी उस टाइम में अगर कहीं पे एक आध जगह हम लोग आगे जाके सेट अगर यूज कर रहे हैं तो एक बार आप देख लोगे तो याद हो जाएगा, लिस्ट एक बार देख लोगे तो याद हो जाता है उस टाइम में, और एक ही के ऊपर 50 प्रोग्राम करेंगे तो अपने आप याद होता जाएगा। खाली क्रिएट वाला याद रखना है, वो भी अपने आप हो जाता है, बाकी की चीजें तो याद ही नहीं रखनी क्योंकि हर चीज सब में रिपीट हो रहा है, वही चीज सेम है, एक आध चीज ही डिफरेंस आ रही है। तो डोंट वरी कि सर क्या चल रहा है कैसे है इतना सब याद कैसे रखेंगे, अपने आप होता जाएगा। जब हम लोग प्रोग्राम करेंगे, मैं 5-10 प्रोग्राम करके दिखाऊंगा आपको, फिर आप 1-2 प्रोग्राम खुद से करोगे आपको आप कॉन्फिडेंस आता जाएगा, फिर 5-10 ऐसे करते 50-60-70-80-100 प्रोग्राम करेंगे हम लोग, आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा अपने आप, ठीक है। तो डोंट वरी, सिंटैक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से तो कुछ भी चिंता करने की जरूरत नहीं है पाइथन में, हाँ लॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा आप सोचना पड़ेगा। C++ में भी अगर मैं बोलता हूँ आपको रिवर्स ऑफ टू नंबर आप करो तो सिंटैक्स का तो ठीक है आप बता सकते हो, लेकिन जब तक आपका लॉजिक नहीं क्लियर है तब तक नहीं कर सकते, तो उधर तो आपको लॉजिक क्लियर करना पड़ेगा, ठीक है। लॉजिक भी हम लोग कोशिश करेंगे क्योंकि जितने प्रोग्राम अगर प्रैक्टिस करते हैं तो लॉजिक भी आप यूज आ ही जाएगा, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। यू ऑल आर इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स एंड 12th, तो ओके हो जाता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, हो जाएगा, डोंट वरी। नेक्स्ट है इज सबसेट मेथड, इज सबसेट मेथड रिटर्न्स ट्रू इफ ऑल आइटम्स इन द स्पेसिफाइड सेट एग्जिस्ट इन द स्पेसिफाइड सेट अदरवाइज इट विल रिटर्न फॉल्स। मैं इसे कॉपी करता हूं डायरेक्टली, अलग एग्जांपल लिया थोड़ा सा, तो अभी एक्स को क्या किया है, ये किया है एफ ई डी सी बी ए डाला है, वाई को ए बी सी डाला हुआ है, ठीक है। और फॉल्स आया, क्यों फॉल्स आया, क्योंकि सी ए बी सी क्या है, रिटर्न्स ट्रू इफ ऑल आइटम्स इन द स्पेसिफाइड सेट एग्जिस्ट इन द स्पेसिफाइड सेट अदरवाइज इट रिटर्न्स फॉल्स। फॉल्स आ रहा है मतलब ये सारे एलिमेंट एक्स के वाई में होने चाहिए थे, बट एफ ई डी नहीं है उसमें, इसीलिए फॉल्स आया वो, ठीक है। सुपरसेट, सुपरसेट क्या होता है, इट विल रिटर्न ट्रू इफ ऑल आइटम्स इन द सेट एग्जिस्ट इन द ओरिजिनल सेट अदरवाइज इट विल रिटर्न फॉल्स। मतलब क्या कि ये सारे एलिमेंट्स इसमें प्रेजेंट होने चाहिए,
ओरिजिनल सेट में, नहीं तो फॉल्स प्रेजेंट करेगा। सुपर सेट मेथड रिटर्न्स ट्रू इफ ऑल आइटम्स इन द सेट एग्जिस्ट इन द ओरिजिनल सेट अदरवाइज इट विल रिटर्न फॉल्स। एंड व्हाट इज सबसेट? इफ ऑल आइटम्स इन द स्पेसिफाइड सेट एग्जिस्ट इन द स्पेसिफाइड सेट अदरवाइज विल रिटर्न फॉल्स। Superset, just a second. What I will do is ABC. Z is equal to X dot is superset Y, print Z again false. Okay, I'll do one thing. X, what is Y? Y and again false. Okay, we'll do one thing. ये हो गया x, ये हो गया y, print z. अभी true आया, मतलब पोजीशन ऐसा भी नहीं, जब पूरा का पूरा सेट अगर मैच हो रहा है इन दैट केस इट विल सेंड ट्रू अदरवाइज फॉल्स। वाई डॉट इज सुपर सेट ऑफ एक्स, वाई डॉट सुपर सेट ऑफ एक्स। अच्छा एक काम करते हैं, पहली वाली वैल्यू जो है वो लेके, अच्छा एक सेकंड इसी को करके मैं एक्स, इसमें तो ट्रू ही आएगा, इसमें ट्रू ही आएगा, ट्रू आएगा। बट आपने जो पूछा ना उसको मैं काम करता हूँ। अच्छा एक सेकेंड, एक्स को मैं चेंज करता हूँ वापस से, एक्स वाई What is Z? Z is equal to this. यहाँ पे X डालने का, यहाँ पे Y डालने का, print Z. Still false. पहले भी false ही आ रहा था ना, करण पहले भी फॉल्स ही आ रहा था ना। पहले भी फॉल्स मतलब यहाँ पे देखो, ये देखो फॉल्स ही आ रहा है ना, ये इधर इधर ठीक है।
सिमेट्री डिफरेंस मेथड. Symmetry difference method returns a set that contains all items from both the set, but not the items that are present in both the sets. Symmetry difference method returns a set that contains all items from both sets, but not the items that are present in both sets. We'll have to do it. We'll understand. ये मैं लगा तो मैं एक बार वापस से देखता हूँ और फिर मैं करके बताऊँगा आपको. Z is equal to sir, suppose I make mistake. क्या बोल रहे हो? Suppose I make mistake, sir. Why say the American case will be or C make common E? यहाँ पे ओके ठीक है, पहले ये देख लेते हैं हम लोग सिमेट्री डिफरेंस मेथड. तो z इज इक्वल टू x डॉट सिमेट्री डिफरेंस मतलब क्या हो गया? तो x में एप्पल बनाना चेरी है, y में गूगल माइक्रोसॉफ्ट एप्पल है. तो क्या किया इसने? माइक्रोसॉफ्ट बनाना चेरी गूगल मतलब एप्पल को हटा दिया. That is symmetry difference. Symmetry मतलब जो सेम चीज है उसको हटा के बाकी चीजों को उसने रखा हुआ है और ये अलग सेट में रखा है, जेड वाले सेट में रखा हुआ है. ठीक है, अभी वापस से अभी सिमेट्री डिफरेंस अपडेट भी देख लेते हैं क्या है सिमेट्री डिफरेंस अपडेट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज एक्स? दिस इज एक्स. व्हाट इज वाई? दिस इज वाई. Why is the problem? Symmetry difference underscore तो है x dot अच्छा spelling mistake. Print x. पहले क्या दिया था? हाँ, तो ये क्या किया उसने? अपडेट मतलब वो बाय डिफॉल्ट एक्स को असाइन कर देगा, जो ओरिजिनल सेट है हमारा उसको वैल्यू असाइन कर देता है. तो यहाँ पे उसने क्या किया? सिमेट्री डिफरेंस क्या था हमारा? माइक्रोसॉफ्ट बनाना चेरी एंड गूगल, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है इसका और इसका जो है उसमें कॉमन क्या नहीं है? तो बनाना चेरी गूगल माइक्रोसॉफ्ट, इसका उसने एक सेट क्रिएट किया. ऊपर वाले में हम लोगों ने z अलॉट किया था, z इज इक्वल टू x डॉट सिमेट्री डिफरेंस. तो z को प्रिंट करने पे ये आते थे. अभी क्या किया उसने ये करने पे, सिमेट्री डिफरेंस अपडेट करने पे, तो ये x नाम का जो सेट है उसका चेंज कर देगा और ये जो चारों एलिमेंट है जो सिमेट्री डिफरेंस से क्रिएट हो रहे हैं वो बाय डिफॉल्ट x सेट को आ जाएगा. आप बोलोगे हमें सर y सेट को चाहिए, तो कुछ करना नहीं है, x की जगह पे y डाल दो और y की जगह पे x डाल दो. ठीक है, तो आ जाएगा. फिर यूनियन भी कर लेते हैं, एक लास्ट बचा है, फिर हम लोग वापस से सुपर सेट में जाएंगे. यूनियन क्या बोलता है? यूनियन मेथड रिटर्न्स अ सेट दैट कंटेन्स ऑल आइटम फ्रॉम द ओरिजिनल सेट एंड ऑल आइटम फ्रॉम द स्पेसिफाइड सेट. इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि जो हमारा एक्स था वो ये, वाई ये, यूनियन y, print z. तो सारे एलिमेंट आ गए जो इसमें भी है और इसमें भी है. सो रैंडम वे से ही आते हैं क्योंकि सेट है, सेट हमेशा रैंडम रहता है. माइक्रोसॉफ्ट बनाना चेरी गूगल एप्पल लाइकवाइज.
ठीक है। तो सेट में हम लोगों ने ये सारे कमांड मेथड्स देखे हैं, ठीक है, उनका डिस्क्रिप्शन भी यहाँ पे दिया हुआ है। अभी हम लोग वापस से सुपर सेट पे आते हैं। व्हाट वाज आवर सुपर सेट? सुपर सेट वाज एक्स कॉपी वाई आप लोगों का अभी 9 बजे कोई सेशन वेशन है सर? वाई वाई में बी कॉमा सी आना चाहिए। आप लोगों का कोई सेशन है क्या अभी? नहीं सर, नहीं सर। अभी वाई हो गया ये, ठीक है। अभी हम लोग क्या कर रहे थे? सुपर सेट के लिए कर रहे थे हम लोग। कॉपी पेस्ट एक्स डॉट सुपर सेट प्रिंट सेट ट्रू आया। मतलब क्या है, ये y को भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, y हमारा ये है, x हमारा ये है। तो y के एलिमेंट x में प्रेजेंट है, सो ट्रू, अगर नहीं होते तो फॉल्स, करके देखते हैं। चलो मैंने यहाँ पे z नहीं डाल सकता, p डाल दिया। चलो y चेंज किया, सेट प्रिंट देन फॉल्स। अगर सुपर सेट करके देखा है, मतलब अभी हम लोग सबसेट भी कर लेते हैं तो हम लोग दोनों समझ लेंगे कि क्या है। फिर व्हाट इज आवर एक्स? दिस इज आवर एक्स। व्हाट इज आवर वाई? आवर वाई, ठीक है। अभी एक्स वाई दोनों हो गया, अभी क्या करना है हम लोगों को? जेड इज इक्वल टू एक्स डॉट इज सबसेट, इज सबसेट वाई प्रिंट जेड फॉल्स। वाई बिकॉज x is not a subset of y, ऐसा समझ के चलते हैं हम लोग। अगर मैंने इसको x किया, I will explain you, let me run with this, then I can explain only. y print z true. Yes sir, y is subset of x, x is not subset of y, no sir, that's why it is giving error. हाँ, तो यहाँ पे देखो ना, यहाँ पे क्या किया मैंने, y is subset of x, y is subset of x. Yes sir. y के एलिमेंट सारे x में होने चाहिए, तो अभी जब मैंने किया तो y के एलिमेंट सारे x में है, तो true आया। पहले क्या किया था, x इज अ सबसेट ऑफ y, तो x में एलिमेंट ज्यादा थे, y में एलिमेंट कम थे, तो ऑब्वियस सी बात है कि x कैन नॉट बी अ सबसेट ऑफ y, तो फॉल्स आया यहाँ पे। यस, और जब सुपरसेट की बात कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पे x हमारा ये है, y हमारा ये है, तो हम लोग क्या बोल रहे हैं, x इज अ सुपरसेट ऑफ y, मतलब x जो होगा उसमें ऑब्वियस सी बात है एलिमेंट ज्यादा है y के कंपेयर में। तो x इज अ सुपरसेट कब बोलेंगे, तो जब उनके एलिमेंट्स जो है वो x सही में सुपरसेट है। सुपरसेट मींस somebody is father of a son, yes, if their characters are matching, so yes, तो x इज अ सुपरसेट ऑफ y, हाउ कम? बिकॉज y के जो कैरेक्टर्स हैं a b c वो x में है, दैट्स व्हाई इट हैज शोन ट्रू। मैंने फिर बाद में क्या किया, चेक करने के लिए y के जो एलिमेंट थी एक वैल्यू चेंज कर दी p,
अभी मैं क्या बोल रहा हूँ, एक्स इज अ सुपर सेट ऑफ वाई, एक्स क्या है हमारा ये है, एलिमेंट तो ज्यादा है भाई, ठीक है वाई के कंपेयर में, सो ऑब्वियसली वाई इज फादर, बट कैरेक्टरिस्टिक सारे सेम हो रहे हैं क्या सन के, तो ए मैच हो रहा है, बी मैच हो रहा है, बट पी मैच नहीं हो रहा है, सो वी कांट से दैट एक्स इज अ सुपर सेट ऑफ वाई, तो अब मैंने प्रिंट किया जेड तो फॉल्स आया मेरे को। और जब सबसेट की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या लिखा मैंने, जेड इज इक्वल टू एक्स इज अ सबसेट ऑफ वाई, तो एक्स इज अ सबसेट ऑफ वाई, एक्स में ऑब्वियसली बात है ज्यादा एलिमेंट है वाई के कंपेयर में, तो एक्स कांट बी अ सबसेट ऑफ वाई, क्योंकि सारे एलिमेंट मैच हो ही सकते एक्स के वाई के अंदर, वाई के एलिमेंट मैच हो सकते एक्स के अंदर, तो जब मैं लिखा वाई इज अ सबसेट ऑफ एक्स तो चेक करेगा कि वाई में जो है ए बी सी वो है क्या इसके अंदर, तो है ए बी सी, तो उसने ट्रू दिया फिर, और पहले इसमें फॉल्स दिया था। इज इट क्लियर? हेलो, एक्चुअली क्या हुआ था कि हाउ आई यूज टू डू दैट, आई यूज टू प्रिपेयर नोट्स एंड बिफोर सेशंस एंड आई यूज टू रन दिस, तो आपका नाइन्थ शीट जो था वो मैंने रन कर लिया था, एट शीट का जो ये जो पोर्शन है आपका मे बी डिफरेंस सेट कंस्ट्रक्टर तक हो गया था आपका रन किया हुआ, मेरे को ये नहीं हुआ था, क्योंकि क्या होता है जब आप लाइव सेशन लेते हो उस टाइम में थोड़ी बहुत भी इधर उधर होती है तो दिक्कत हो सकती है, सो दैट्स व्हाई इट हैज गिवन एरर, अदरवाइज कुछ रहता तो मैं हटा लेता था मैं, और अगर बाय चांस मुझे दिखता भी रहता है मैं हटाता नहीं हूँ, तो मैं जब आपका सेशन लेता रहता हूँ तो मुझे समझ में आता रहता है इधर गलतियां हैं, तो मैं हटाता रहता हूँ मैं। सो दिस इज अबाउट सेट, यस, सो थर्ड डेटा टाइप, नाउ लेट्स मूव टू द फोर्थ डेटा टाइप ऑफ पाइथन, दैट इज डिक्शनरी। पहला क्या था? लिस्ट। लिस्ट क्या था? एनीबॉडी? इट इज चेंजेबल, इट इज इंडेक्स्ड, इट इज ऑर्डर्ड। सेट लिस्ट को कैसे हम लोग डिनोट करते थे? कौन बताएगा? स्क्वायर ब्रैकेट से। नेक्स्ट जो था वो टप्पल था। टप्पल को क्या होता था कि इट इज नॉट चेंजेबल, ठीक है, बट ऑर्डर था एंड इंडेक्स था वो, ठीक है। थर्ड था सेट, जो अभी देखा हम लोगों ने। टप्पल को कैसे डिनोट करते हम लोग? पैरेंथेसिस, राउंड ब्रैकेट्स। किससे? राउंड ब्रैकेट्स। राउंड ब्रैकेट से करते हैं पक्का? स्क्वायर राउंड, दिस इज जो अभी देखा हम लोगों ने सेट, आई फॉरगॉटन, ये कर्ली ब्रैकेट, ओके, राउंड ब्रैकेट टप्पल को करते हैं हम लोग, एंड सेट जो होता है इट इज लाइक अनइंडेक्स्ड, अनऑर्डर्ड, चेंजेबल में ये बोल सकते हैं कि एलिमेंट को चेंज नहीं कर सकते बट वी कैन ऐड, दैट इज सेट, ठीक है। एंड इसको कैसे करेंगे हम लोग? तो कर्ली ब्रैकेट से। नाउ द लास्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस, दैट इज डिक्शनरी। सो डिक्शनरी इज अ कलेक्शन व्हिच इज अनऑर्डर्ड, चेंजेबल एंड इंडेक्स्ड। इन पाइथन डिक्शनरीज आर रिटन विद कर्ली ब्रैकेट्स एंड दे हैव कीज एंड वैल्यूज। कर्ली ब्रैकेट से ही डिनोट करते हैं इसको, बट ये थोड़ा सा जो इसका क्रिएट करने का वे अलग है, वो इसके अंदर कीज होती हैं एंड वैल्यूज होती हैं। अब ये होता कैसे और क्रिएट कैसे किया था डिक्शनरी को, लेट्स सी दैट। सो एक एग्जांपल लेंगे, क्रिएट एंड प्रिंट अ डिक्शनरी। सो दिस डिक्शनरी इज इससे डिक्शनरी मैं डिस्क लिखा हुआ है डी आई सी टी, बट आई विल रीड इट एज दिस डिक्शनरी, बट आप समझ लो मैं दिस डिक्शनरी बोल रहा हूँ तो दिस डिक्स्ट है। सो दिस डिक्स्ट इज ब्रांड फॉर्ड मॉडल मुस्टैंग एंड ईयर 1994। डिक्शनरी मतलब मैं फोर व्हीलर के बारे में बात कर रहा हूँ, उसका ब्रांड क्या है? फोर्ड है, मॉडल जो है वो मुस्टैंग है, एंड ईयर जो है डिजाइन उसका 1964 में बना हुआ है, ठीक है। तो ये जो ब्रांड होती है इसको हम लोग की बोलते हैं, मॉडल जो हो गया उसको हम लोग की बोलेंगे, ईयर जो हो गया उसको हम लोग की बोलेंगे, ठीक है। एंड वैल्यूज क्या होंगी? तो फोर्ड जो हो गया वैल्यूज हो गए, मुस्टैंग जो हो गया वैल्यूज हो गई, एंड
1964 जो हो गया वो भी वैल्यूज हो गए, तो हर एक की को वैल्यूज असाइन हुई है, ठीक है, और एक कीज और वैल्यूज मिला के डिक्शनरी बनता है, ठीक है। सो लेट्स गो विथ डिक्शनरीज, दिस DICT। ब्रांड वर्ल्ड फॉर तो बाद में डिक्शनरी डिक्लेयर किया, क्रिएट किया और उसको प्रिंट किया, तो ब्रांड मॉडल ईयर एंड उसके वैल्यूज फोर्ड मुस्टैंग एंड 1964। सो इस वजह से आप डिक्शनरी को क्रिएट करते हो, ठीक है। अभी किसी आइटम को एसेस करना है, यू कैन एसेस द आइटम्स ऑफ ए डिक्शनरी बाय रेफरिंग टू इट्स की नेम इनसाइड स्क्वायर ब्रैकेट्स। कैसे क्या, तो जैसे कि एक्स इज इक्वल टू दिस DICT MODEL मॉडल प्रिंट एक्स, तो जैसे कि आपने बताया इसमें हमने लिखा एक्स इज इक्वल टू दिस डिक्शनरी मॉडल, अब जब प्रिंट एक्स किया तो उसने मॉडल में जो ये थी वैल्यू थी वो उसने प्रिंट कर दी। इसी वजह से अगर हम लोग यहाँ पे ईयर डालते हैं प्रिंट एक्स 1964 आ गया, तो अगर आपको कोई एलिमेंट आपको फेच करना है एसेस करना है तो इस वजह से आप फेच कर सकते हो। दूसरा क्या वे है, तो दूसरा वे ऐसा है कि x is equal to this dict dot get करके भी हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। उस केस में यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट नहीं आएगा, यहाँ पे ये आ जाएगा, ठीक है। सो अभी मैंने प्रिंट x किया तो 1964 आ गया। लेट्स सी द ब्रांड, ब्रांड प्रिंट फॉर, ठीक है। चेंज वैल्यूज, वी कैन चेंज वैल्यूज ऑफ अ स्पेसिफिक आइटम बाय रेफरिंग टू इट्स की नेम। एक सेकेंड, द कलेक्शन इज विच इज अनऑर्डर्ड, ठीक है, चेंजेबल एंड इंडेक्स्ड, ओके चेंजेबल है, ठीक है। क्या करेंगे, वैल्यू अगर चेंज करनी है तो कैसे करेंगे, अगर मेरे को ईयर अभी 2018 डालना है उसमें 2018, सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू, सो यहाँ पे ये जो था दिस डिक्शनरी उसको मैं कॉल कर लेता हूं ये, अभी मैं क्या कर रहा हूं दिस DICT डिक्शनरी ठीक है, तो ईयर में 2018 दिखना चाहिए। सो लेट्स रन दिस प्रिंट दिस डिक्शनरी, यहाँ पे देखो आप ईयर चेंज हो गया 2018 दिख रहा है यहाँ पे। क्या किया मैंने, दिस डिक्स दिस स्क्वायर ब्रैकेट डबल इन्वर्टेड कॉमा ईयर दैट इज इक्वल टू 2018, यस। इन द सेम वे अगर ब्रांड चेंज करना है तो ब्रांड यहाँ पे लिखो और जो ब्रांड का नाम डालना है आपको, सपोज मारुति डालना है तो मारुति लिख सकते हो, इस वजह से आप कर सकते हो,
loop through a dictionary. Loop through a dictionary means you can loop through a dictionary by using a for loop. When looping through a dictionary, the return value are keys of a dictionary, but there are methods to return the values as well. You won't be knowing, like last week I was admitted in hospital, so continuously I can't, for few week or few days I can't sit. So like 2-3 minutes I'll take break, I'll take a round in my home, and then I will join again. Yes, because I have stomach problem. So 2-3 minute ke baad wapas se main session start karunga. So okay, we'll sir, no problem. Take a break for 2-3 minutes. ये हम लोग कंप्लीट करेंगे आज, और इजी है, कुछ नहीं है. तो 2-3 मिनट के बाद हम लोग वापस से आते हैं. इट्स 23, 26 or 27 विल ज्वाइन. 9:23 इज देयर आफ्टर 3-4 मिनट्स.
Okay, all of you are there? Yes, sir. Yes, sir. Actually, I have not read your chat, Gauri. I am using Anaconda. Okay, fine, not an issue. आप कुछ भी use कर सकते हो, कोई issue नहीं. Okay, sir. So we were going with this one, loop through a dictionary. The screen is visible, na? Hello? Yes. You can loop through a dictionary by using a loop, for loop. Same ही है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर. अगर हम लोग for loop use करते हैं तो dictionary के जो elements है वो call कर लेंगे. फिलहाल dictionary के elements क्या है? तो सॉरी, इसमें ब्रांड है, मॉडल है, ईयर है, और उसको वैल्यूज है वो फोर्ड मुस्टैंग एंड ईयर दिया हुआ 2018. तो अगर मुझे इसको कॉल करना है तो कैसे करेंगे? फॉर एक्स इन तो इससे कीज जो है वो आ गए. ठीक है, कीज क्या क्या है? ब्रांड, मॉडल एंड ईयर आ गया. अब मुझे क्या करना है? फॉर एक्स इन दिस अभी इस वजह से किया तो उसके जो वैल्यूज है वो आ गए. ब्रांड की वैल्यू फोर्ड है, मॉडल का मुस्टैंग है, एंड ईयर का 2018 है. ठीक है, तो जब आपको कीज कॉल करनी होती है तो सिंपल जैसा होता है वैसा, और जिस टाइम उसकी वैल्यूज को करना है तो दिस डिक्शनरी स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर एक्स. You can also use the values function to return the values of a dictionary. इसमें से भी कर सकते हैं. यहाँ पे print this dictionary एक्स लिखने की जगह पे आप डायरेक्टली प्रिंट एक्स लिखो और यहाँ पे दिस डिक्शनरी डॉट वैल्यूज कर दो, ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज, तो भी वो सेम आउटपुट देगा. ठीक है, लूप थ्रू बोथ कीज एंड वैल्यूज बाय यूजिंग आइटम्स फंक्शन. मतलब आपको दोनों अगर एक साथ चाहिए तो क्या करना पड़ेगा? सिंपल है, फॉर एक्स कॉमा वाई इन दिस डीआईसीटी डॉट आइटम्स प्रिंट एक्स कॉमा वाई. अब देख सकते हो इस वजह से किया आइटम्स को यूज करके, तो ब्रांड, फॉर्ड, मॉडल, मुस्टैंग, ईयर 2018 जैसा हम लोगों ने जनरेट किया था डिक्शनरी को, उसके सारे एलिमेंट्स आ गए, कीज भी आ गए, वैल्यूज भी आ गए. ठीक है, नेक्स्ट क्या है? चेक इफ की एग्जिस्ट कर रहा है क्या. टू डिटरमाइन इफ स्पेसिफाइड की इज प्रेजेंट इन द डिक्शनरी यूज इन इन कीवर्ड के थ्रू हम लोग कर सकते हैं. कैसे करेंगे? तो डिक्शनरी जो है हमारा, नाम क्या है, दिस डिक्शनरी, उसको कॉल कर लेंगे. सो वापस से दिस डिक्शनरी इज जो डिक्शनरी का नाम है वो आ गया. अभी क्या करेंगे, यहाँ पे की प्रेजेंट है कि नहीं, मतलब मॉडल प्रेजेंट है कि नहीं, तो उसके लिए क्या करेंगे, इफ मॉडल इन दिस डिस्क ऐसा डालेंगे, प्रिंट यस मॉडल इज वन ऑफ द
he is in the this dictionary तो है मॉडल जो इसमें है इसलिए प्रिंट क्या किया उसने यस मॉडल इज वन ऑफ द कीज इन दिस डिक्शनरी. अभी सपोज एक अलग की लेता हूं मैं क्या लेता हूं कलर कलर दिया हुआ है क्या इसके अंदर कलर नहीं लिया हम लोगों ने तो अगर मैंने इसके अंदर कलर डाला ये कलर इज इन दिस डिक्शनरी प्रिंट ये तो कुछ नहीं प्रिंट हुआ क्योंकि कलर है ही नहीं उसके अंदर तो स्किप करेगा नेक्स्ट इसको कलर होता उसके अंदर कीवर्ड तो फिर वो डालता था यस कलर इज वन ऑफ द कीज इन द डिक्शनरी. एक सेकेंड ओके सो अगर वो मॉडल या की प्रेजेंट है तो नेक्स्ट स्टेटमेंट प्रिंट करेगा अगर नहीं तो नहीं करेगा. जस्ट बता देता हूँ मैं वन स्टूडेंट टू स्टूडेंट्स आर न्यू जब भी आप कोई इस टाइप से लिखते हो स्टेटमेंट या कोई सिंटैक्स जिसके कि लास्ट में कॉलन आता है तब एंटर डालने के बाद आपको एक टैब देना पड़ेगा. अगर आप टैब नहीं देते हो तो उसमें एरर दिखाता है इंटेंडेशन का एरर दिखाएगा आपको. ठीक है जैसे कि मैं पहला वाला स्टेटमेंट रन करता हूँ इफ मॉडल इन दिस डिक्स यहीं पे अगर मैंने प्रिंट डाल दिया यहाँ पे मैंने प्रिंट इंटर करने के बाद यहाँ पे प्रिंट है मैंने प्रिंट यहाँ पे डाल दिया यस क्या आ रहा है इंटेंडेशन एरर आ रहा है. इंटेंडेशन एरर मतलब वहां पे टैब चाहिए टैब नहीं दिया मैंने इसके लिए वापस से मैं क्या करूंगा इफ मॉडल इन दिस या एंटर किया उसके बाद एक टैब दे देंगे और फिर प्रिंट देना है. अब मैं अगर प्रिंट दे रहा हूँ जैसे कि मैंने आप ऊपर सॉरी तो यहाँ पे यस मॉडल इज इन द इज वन ऑफ द कीज इन दिस डिस्टेंस तो ये होता है इफ के अंदर इफ जब भी यूज करते हैं तो लास्ट में कॉलन आता है कॉलन के बाद एंटर करते हैं तो हमें यहाँ पे एक टैब देना पड़ता है. फॉर लूप में भी जब हम लोग यूज करते हैं तो वहां पे भी लास्ट में कॉलन आता है कॉलन के बाद एंटर अगर देते हैं नेक्स्ट लाइन को टाइप करने के लिए तो वहां पे भी हमको एक टैब देना पड़ता है. एक ही टैब देना ज्यादा नहीं देने का दो आप दोगे तो नहीं एक टैप दे दो इंटेंडेशन आ जाएगा. ठीक है अब नेक्स्ट क्या डिक्शनरी लेंथ तो कितने उसके अंदर आइटम्स हैं नंबर ऑफ आइटम्स तो वो करने के लिए क्या करना पड़ेगा. तो फिलहाल हमारे इसमें तीन है कौन कौन से तो एक है ब्रांड मॉडल एंड ईयर तो इसके साथ की लेंथ तीन होनी चाहिए बट हम लोग करके देखेंगे. प्रिंट adding items adding an item to the dictionary is done by using a new index key and assigning a value to it. adding an item to the dictionary is done by using a new index key and assigning a value to it. kaise karenge
तो जैसे कि डिक्शनरी था हमारा, कोई भी आइटम ऐड करना है उसके अंदर, और तो कैसे कर सकते हैं? Red, print this dict, आप देख सकते हो उसमें मैंने एक और की ऐड कर दिया कलर का, और उसको वैल्यू क्या असाइन की, रेड। उसको करने के लिए क्या किया, दिस डिक्स डिक्शनरी कलर दैट इज इक्वल टू रेड, बाद में प्रिंट किया तो उसके अंदर ऐड हो गया कलर। ठीक है, रिमूविंग आइटम्स, there are several methods to remove the items from a dictionary. example के लिए pop method removes the item with a specified key name. मतलब pop के through भी हम लोग item को remove कर सकते हैं। कैसे करेंगे, अभी जैसे कि हमारा dictionary जो हो गया ये हो गया, अभी मेरे को this dict model, तो मॉडल का जो वैल्यू था मुस्टांग है, अभी अगर मैं प्रिंट करूं तो दिस, तो मॉडल जो है वो हट गया उसमें से, तो रिमूव हो गया। तो पॉप को यूज करके आप कर सकते हो। एक और है पॉप आइटम मेथड, रिमूव लास्ट इंसर्टेड आइटम। लास्ट इंसर्टेड आइटम को अगर आपको एग्जैक्टली लास्ट इंसर्टेड आइटम को रिमूव करना है तो पॉप आइटम, प्रिंट दिस DICT, विल डू वन थिंग, दिस डिक्शनरी जो है ना मेरा, ठीक है, अभी इसके अंदर पॉप आइटम करते हैं, दिस DICT डॉट पॉप आइटम। ओके, तो लास्ट एलिमेंट क्या था, ऐड किया था ईयर 1964। अभी प्रिंट करूं मैं दिस DICT, तो ब्रांड और मॉडल बाय डिफॉल्ट ईयर लास्ट वाला जो एलिमेंट है उसको उसने हटा दिया वहां से। ठीक है, so that is if you want to remove some element. abhi delete ka kya hai, to del keyword removes the item with the specified key name. del ko bhi use kar sakte hain hum log, kaise use karenge, jaise ki hum log isko use kar rahe the pop ko, waise hi yahan pe ya this disk dot pop model ka naam, matlab uska keyword jo key tha hamara waisa, aur yahan pe del ke liye kya karenge, so del this disk model, agar aisa likha to यहां से मॉडल को हटा देगा वो, करके देखते हैं। डेल दिस DICT मॉडल, तो मॉडल हट गया, अभी खाली ब्रांड रह गया। ठीक है, डिलीट कीवर्ड कैन ऑल्सो डिलीट द डिक्शनरी कंप्लीटली। कंप्लीटली अगर डिक्शनरी डिलीट करना है तो क्या करेंगे, फिलहाल वैसे तो एक ही एलिमेंट बचा है उसके अंदर, तो हम लोग क्या करेंगे, डेल, उसमें फिर हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर उसका की नहीं डालेंगे, डायरेक्टली हम लिखेंगे डेल दिस, तो अभी वो हट गया पूरा का पूरा। ठीक है, सॉरी यू डेक नहीं है, DICT है, अभी वो हट गया पूरा का पूरा। चेक करना है, प्रिंट दिस DICT, क्या दिखा रहा है वो, दिस डिक्स
डिक्शनरी जो है ये नाम का है ही नहीं उसके अंदर, ठीक है। तो अगर वापस से एक बार करके देखना है तो ये हो गया। अभी बेल, क्या बोला उसने, इस नाम का है ही नहीं उसमें, क्यों? क्योंकि मैंने डेल डाल के डायरेक्टली उसको डिलीट कर दिया उसको। सो दिस विल कॉज एन एरर बिकॉज दिस डिक नो लॉन्गर एग्जिस्ट। तो जैसे कि एरर दिखा रहा है उसमें, क्योंकि एग्जिस्ट नहीं करता है, डिलीट पूरा हटा देता है उसको, ठीक है। और एलिमेंट वाइज करना है तो यहाँ पे उसको स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर उसका की का नाम डाल दो। क्लियर? कीवर्ड एम्प्टाइज, एम्प्टीज द डिक्शनरी। एम्प्टाइज इतना गंदा प्रोनाउंसिएशन क्यों निकल रहा पता नहीं। एम्प्टीज द डिक्शनरी, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? तो क्लियर कीवर्ड है, थोड़ा सा ज्यादा जा रहा है सेशन, बट मैं बता देता हूँ मैं आपको, जैसे हम लोग आगे जाते जाएंगे हमारे सेशन ऐसे ही बड़े बड़े दो दो घंटे के होते जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा लेंदी है कोर्स और ये खाली एक एक टास्कशीट ले रहा हूँ मैं। अगर मैं तीन चार टास्कशीट ले लूंगा तो समझ जाओ फिर, तो थोड़ा सा पेशेंस से सुनने का, ध्यान देने का। अगर ध्यान जा रहा है बार बार भटक रहा है तो बोल दो बीच में, मैं दो मिनट लिए रुक जाऊंगा, मैं कोई इशू नहीं है, ठीक है। क्लियर करना है तो वो क्या करेगा, डिक्शनरी को एम्प्टी कर देगा। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन डिलीट एंड एम्प्टी? डिलीट का मतलब वो नाम ही नहीं रहेगा, दिस डिक्शनरी एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, वो हट जाएगा वो। और क्लियर मतलब उसके एलिमेंट हट जाएंगे बट वो नाम रहता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल दिस डिक्शनरी को मैं वापस कॉल करता हूँ एंड यहाँ पे मैं क्या देता हूँ, दिस BICT स्टिल वो एम्प्टी दिखा रहा है वो, बट है वो वहां पे, ठीक है। अगर मैंने यहाँ पे डिलीट डिलीट दिस डिक्स किया होता तो यहाँ पे एरर दिखाता, मतलब वो दिस डिक्शनरी नाम का कुछ है नहीं उसके अंदर ऐसा। दैट इज द डिफरेंस बिटवीन क्लियर एंड डिलीट। कॉपी अ डिक्शनरी, यू कैन नॉट कॉपी अ डिक्शनरी सिंपली बाय टाइपिंग डिक्स टू दैट इज इक्वल टू डिक्स वन। Because dicks 2 will only be a reference to dicks 1. Changes made in dicks 1 will automatically also be made in dicks 2. There are always there are ways to make copy and wait is to use the built-in dictionary method. Copy कैसे कर सकते हैं उसके methods देखते हैं। देखो क्या है, dictionary create की my disk, मतलब जो dictionary create की उसका नाम क्या था, this disk। नया जिसमें copy करना है उसका नाम था my disk। So my disk is equal to this disk dot copy, print my disk। तो वापस से मैं disk हो गया, अभी my तो अभी मैंने प्रिंट किया क्या, माई डिस्क। तो माई डिस्क के अंदर ये सारे एलिमेंट्स आ गए, ठीक है। क्या करना पड़ा मुझे, सो माई डिस्क इज इक्वल टू दिस डिस्क डॉट कॉपी, इतना ही करना पड़ा। तो दिस डिस्क के जो भी इतने भी कीज एंड वैल्यूज है वो सारे के सारे माई डिस्क नाम के डिक्शनरी में आ गए, ठीक है। दूसरा वे भी है DIST, ये अगर यूज करता हूं मैं कीवर्ड तो इसके थ्रू भी हम लोग कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो मुझे पहले एक बार ये चेक करने दो, प्रिंट दिस BICT। और मैंने ऐसा किया हाँ, तो दिस डिस्क के अंदर आ गया, मतलब दिस डिस्क के अंदर भी है और माई डिस्क के अंदर भी है, ठीक है। अभी अगर मेरे को कॉपी करना है तो DICT जो है डायरेक्टली ये मैं डिक्शनरी का जो है कीवर्ड यूज करके कैसे कर सकता हूँ, तो क्या करना पड़ेगा, माई डिस्क में तो ऑलरेडी है ही बट स्टिल मैं माई डिस्क को डिलीट कर देता हूँ। तो डिलीट माई DICT, ठीक है।
अभी अगर मैंने प्रिंट मारे डीआईसीटी किया तो एरर दिखा रहा है, ठीक है। माई डिस्क, फिर मैंने क्या किया अभी दिस डिक्शनरी का जो है वो है हमारे पास, यहाँ पे जो दिस डिक्शनरी है वो है हमारे पास। माई डिस्क को जो कॉपी किया था पहले वाले वे से उसको मैंने डिलीट कर दिया, ठीक है। माई डिस्क पूरा डिलीट कर दिया मैंने, तो अभी मैं क्या करता हूँ माई डिस्क वापस से क्रिएट किया मैंने इज इक्वल टू डी आई सी टी, बट दूसरे वे से कॉपी कर रहा हूँ, कैसे डी आई सी टी को यूज करके दिस डी आई सी टी, ठीक है। अभी मैंने प्रिंट किया तो प्रिंट माय डीआईसीटी, वापस से माय डीआईसीटी में आ गया वो पूरा का पूरा, जो दिस डीआईसीटी में था वो माय डीआईसीटी में आ गया, ठीक है। सो इस वजह से भी हम लोग कॉपी कर सकते हैं एक डिक्शनरी का दूसरे डिक्शनरी के अंदर। एक कंस्ट्रक्टर है डीआईसीटी करके, क्या है वो, सो इट इज ऑल्सो पॉसिबल टू यूज डीआईसीटी कंस्ट्रक्टर टू मेक ए न्यू डिक्शनरी, मतलब अगर आपको नया डिक्शनरी बनाना है तो आप डी आई सी टी को यूज कर सकते हो। हर चीज के लिए कंस्ट्रक्टर है, लिस्ट के लिए भी कंस्ट्रक्टर है लिस्ट, टपल के लिए है टपल, सेट के लिए है सेट, डिक्शनरी के लिए है डिक्शनरी, ठीक है। तो जब हम लोग अगर हम लोग डिक्शनरी डायरेक्टली क्रिएट कर रहे हैं तो यहाँ पे डी आई सी टी नहीं आता है, उस टाइम में कर्ली ब्रैकेट आता है फिर, लेकिन डी आई सी टी को यूज करके कर रहे हैं तो दिस डी आई सी टी इज इक्वल टू डी आई सी टी यूज किया है तो यहाँ पे राउंड ब्रैकेट आ जाएंगे, फिर इतना ही चेंज रहता है। तो उसके थ्रू भी करके देख लेते हैं हम लोग डिक्शनरी को क्रिएट कैसे करते हैं DICT को यूज करके। सो हाउ वी आर गोइंग टू गेट दिस, दिस DICT दैट इज इक्वल टू DICT ये देखो ये वापस से दिस डिक्शनरी क्रिएट हो गया। अगर आप बोलोगे कि सर हो सकता है ऊपर वाला लिया हो तो ऊपर वाले में 1968 कुछ था, यहाँ पे मैंने 64 था, यहाँ पे 1994 लिया है, इससे हमें समझ में आता है कि नया जो ये इसके थ्रू जो मैंने क्रिएट किया है डिस्क कंस्ट्रक्टर के थ्रू, तो उसके थ्रू ये दिस डिस्क क्रिएट हुआ है, ठीक है। सेट डिफॉल्ट, सेट डिफॉल्ट मेथड रिटर्न्स द वैल्यू ऑफ द आइटम विद द स्पेसिफाइड की। सेट डिफॉल्ट मेथड रिटर्न्स द वैल्यू ऑफ द आइटम विद द स्पेसिफाइड की, इफ की डज नॉट एग्जिस्ट इंसर्ट द की विद द स्पेसिफाइड वैल्यू, सी बिलो एग्जाम्पल। मैं करके दिखाता हूँ आपको समझ में आएगा। अभी मैंने क्या एक डिक्शनरी क्रिएट की कार नाम से, कार इज इक्वल टू कार नाम का हम लोगों ने क्रिएट किया एक डिक्शनरी, इसमें ब्रांड मॉडल ईयर डाला, एक्स इज इक्वल टू कार डॉट सेट डिफॉल्ट मॉडल
ब्रॉन को, ठीक है, अगर मॉडल अवेलेबल नहीं है पहले से उसके अंदर, तो उसको मॉडल को आप एक ब्रॉन को सेट करो, बट यहाँ पे ऑलरेडी मॉडल क्रिएटेड है, तो इसीलिए वो प्रिंट एक्स में मुझे बता रहा है कि मुस्टैंग है मॉडल, इसलिए ब्रॉन को वहां पे नहीं आ सकता। दूसरा एग्जांपल लेके देखते हैं, ठीक है, एग्जांपल टू, उसमें क्या किया मैंने, तो कार नाम का जो था ये तो क्रिएट किया ही हुआ है, कार नाम का डिक्शनरी क्रिएट किया हुआ है, मैं क्या करता हूँ एक्स इज इक्वल टू कार डॉट सेट डिफॉल्ट लास्ट 5 मिनट्स दैट्स इट व्हाइट प्रिंट एक्स। तो उसने बताया कि यहाँ पे कलर जो था वो नहीं है इसके अंदर, तो इसीलिए उसने फिर कलर क्या लिया, उसने व्हाइट लिया। अगर मैं अभी प्रिंट कार करता हूँ, प्रिंट कार, तो आप देख सकते हो उसके अंदर कलर भी आ चुका है। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम लोगों ने डिक्शनरी के अंदर देखा है। मतलब क्या कर रहा है वो, अगर मॉडल ऑलरेडी है उसके अंदर, ठीक है, तो मॉडल को वो बाय डिफॉल्ट वो दिखाएगा जो मॉडल ऑलरेडी असाइंड है उसको। अगर नहीं है मॉडल उसके अंदर तो फिर वो ब्रॉन को दे देगा, अगर हम लोगों ने प्रिंट कार किया तो ब्रॉन को के साथ दिखाई देगा, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे कलर जब हम लोगों ने दिखाया सेट सेट डिफॉल्ट में, तो कलर पहले से नहीं था, तो कलर क्या लिया उसने, फिर व्हाइट लिया। और जब मैंने प्रिंट कार किया तो उसके अंदर फिर कलर व्हाइट करके दिख रहा है उसके अंदर, ठीक है। So that is set default. So dictionary method के अंदर हम लोगों ने इतने सारे देखे, clear, copy, get items, keys, pop, pop items, set default, update values, ठीक है। So we have completed with data type, Python data type, that is list, tuple, set and dictionary. Important है, इसको practice करके देखो, ठीक है। मैंने पिछले वाले charge sheet upload किए कि नहीं मुझे मालूम नहीं, मैं check कर लेता हूँ, और नहीं अपलोड किए होंगे तो वो अपलोड कर लेता हूँ, ठीक है। आप लोग साइमल्टेनियसली उसको करो, संडे को कल हम लोग मिलने वाले हैं वापस से 8 बजे, और आगे के टास्क शीट देखने वाले हैं। उसके बाद आपको पूरा वीक मिलेगा, आप उस पूरे वीक में ये जितने भी टास्क शीट है वो करो, क्योंकि नेक्स्ट सैटरडे जो अभी सैटरडे आएगा, होपफुली मैं आपके टास्क शीट कम्प्लीट कर चुका हूँ, या ज़्यादा से ज़्यादा संडे को, नेक्स्ट संडे को मैं कम्प्लीट कर चुका हूँ, ठीक है। तो टास्क शीट आपने अगर कर लिया तो अच्छा हो जाएगा, आपको प्रोग्राम में हेल्प मिलेगी, ठीक है। आज का सेशन हम लोग इधर ही खत्म करते हैं। Somebody is having any doubt, want to ask any question, so they can ask, not an issue. Please. कोई डाउट है किसी को? मैं अटेंडेंस सर्कुलेट कर देता हूँ, आप अटेंडेंस मार्क कर लो, और फिर आप यू कैन लीव द सेशन, वेट फॉर 2 मिनट्स। अटेंडेंस मैंने डाल दी है, आप लोग अटेंडेंस मार्क करो।